वेलकम बैक माय न्यू वीडियो गाइज। फाइनली हमन अभी स्कूल से घर आ चुके हैं और अभी थोड़ा फ्री हवन। और संगवारी हो आप मन देख सकत हो कि हमारे तरफ थोड़ा थोड़ा पानी गिरत है, पत्ता वत्ता में लगे है। और या मौसम ला देख सकत हो एकदम पूरा खराब है, देख सकत हो आप मन। और थोड़ा वीडियो एडिट करे बर समय नहीं मिलत है, तो इसने वीडियो में अभी काम चला रहा हूँ। अभी समय मिली तब थोड़ा बड़े लंबा वाला ब्लॉग बनाबो, तब तक अभी बने रहो ब्लॉग में। इसने धीरे धीरे मैं छोटे छोटे ब्लॉग लानत रहूँ। और मोर वीडियो में पहली बार आया हो मोर चैनल ला तो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और कमेंट कर दो। तब तक मिलथन संगवारी हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।